जिसका था इंतज़ार वो आज हमारे बीच आ गए हैं। बहुत दिन से मैं इंतज़ार कर रहा था इनका, और ये मेरे नए साथी जो मैं आप सबों को दिखाना चाहूँगा अनबॉक्सिंग करके। तो चलिए देखते हैं ये इसमें क्या है इस डब्बे में। तो चलिए अनबॉक्सिंग करते हैं। इधर वाला को वैसे ही निकालिए। ये है कि हमारे का मैसेंजर। ऐसे ही करके निकालिए। हाँ अलग सिंगल चक्कू हथी डालिए। पेन से ठीक होता है। काटना नहीं है, ऐसे रगड़ देना है ऐसे। अब हम लोग के पास ये गिम्बल DJI का, जो कि बहुत मेहनत से मैं लिया हूँ, और आप भी मेहनत करेंगे तो आप भी लेंगे ज़रूर। तो देखिए दोस्तों, ये मेरा गिम्बल बहुत शानदार, बहुत ज़बरदस्त, बहुत खूबसूरत दिख रहा है। ये इसमें बॉक्स मिलता है, इसमें ढेर सारे केबल, ये बहुत सारे केबल हैं जो कि सभी की यूज़ हैं इसके केबल में। जैसे ये C टाइप चार्ज करने के लिए, ये हमारा गिम्बल, ये ट्राइपॉड जो कि गिम्बल को खड़ा करने के लिए, ये हमारा बैटरी जो यहाँ लगता है, बैटरी चार्ज ही है। इसे हम लोग खड़ा करते हैं साइड में। ये हमारा और बॉक्स में ये बेस प्लेट जो कि कैमरा अटैच के लिए। हाँ, एक और चार्जर मिलता है जो ये इस तरह से है। ये चार्जर का कहानी मैं कुछ देर में आप सबों को बताऊंगा कि ये चार्जर किस काम का है। हालांकि ये चार्जर दिया जाता है गिम्बल चार्ज करने के लिए, लेकिन चार्जर कुछ अजीब है, दिखाऊंगा मैं कुछ देर में। मैं इसे फ़िलहाल रख देता हूँ, बेस प्लेट भी रख देता हूँ। तो जैसा कि मैं वीडियो में अनबॉक्सिंग दिखाया, ये मेरा आ चुका है गिम्बल, और मैं नेक्स्ट वीडियो में इनका यूज़ बताऊंगा कि किस तरह से यूज होता है, और इसका एप्लीकेशन आता है वो सभी के बारे में बताऊंगा। कैमरा अटैच करूंगा, जो मेरा अल्फ़ा है जो अभी रिकॉर्ड हो रहा है उनसे, और दिखाऊंगा कि किस तरह से वीडियो शूट होता है इससे, और बताऊंगा इसके बारे में, सारे फीचर्स के बारे में। तो जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, इस चैनल को वो जल्दी से सब्सक्राइब कर दें, और मेरे वीडियो को शेयर करें अगर आप लोग को अच्छा लगता है तो, ताकि मैं और बहुत सारे वीडियो बना पाऊँ, ब्लॉग वीडियो आप सबों के लिए। तो ये मेरा पहला अनबॉक्सिंग है। हालांकि अच्छा नहीं लगा होगा अनबॉक्सिंग, क्योंकि मैं अनबॉक्सिंग करने जानता नहीं हूँ, ये बताने नहीं जानता हूँ। हालांकि इसके बारे में सारा कुछ जान रहा हूँ, लेकिन बता नहीं पा रहा हूँ। तो धीरे धीरे मैं चाहूँगा, कोशिश करूँगा कि इन सभी के बारे में बताऊँ,
तो जल्दी से सब्सक्राइब करें, शेयर करें और कमेंट ज़रूर करें कैसा लगा ये मेरा गिम्बल। और मेरे अगले वीडियो को देखें, उसमें मैं सारा डिटेल दूंगा इस गिम्बल के बारे में। तो जय हिंद, वंदे मातरम। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। ये चार्जर का कहानी मैं कुछ देर में आप सबों को बताऊंगा कि ये चार्जर किस काम का है।